दोस्तों खांसी की अच्छी दवा है एलम मतलब फिटकरी। इसको धीमी आंच पे तवे पर रख दीजिए, अपने आप धीरे धीरे गर्म होकर ये लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। इसको किसी भी चीज़ से टच मत करना, ऑटोमेटिक ये स्टोन बन जाएगा। इसको 40 टू 45 मिनट्स लग जाएंगे लगभग ये कन्वर्ट होने में। और फिर इसको पूरी तरह से ठंडा होने के बाद मिक्सर ग्राइंडर में डाल दीजिएगा। मिक्सर ग्राइंडर में डालने के बाद अब इसको पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट कर लीजिए। पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट कर स्टोर कर लीजिए। जब भी आपको खांसी होती है तो इसको 1 चुटकी यानी 1 ग्राम से कम आपको एक स्पून में लेना है और शहद के साथ मिक्स करके 3 बार बड़ों को देना है। और छोटे बच्चों को भी आप इसे दे सकते हैं, लेकिन आधा ग्राम से कम थोड़ी सी क्वांटिटी में देना। आधी चुटकी से भी कम आप दे दीजिएगा दिन में 3 बार। बहुत अच्छा है, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।